Hello बच्चों, let's see the question. The question says the radius of electron orbit and the speed of electron in the ground state of hydrogen atom is 5.30 into 10 raised to the minus 11 meter and 2.2 into 10 raised to the 6 meter per second respectively. Then the orbit period of this electron in first excited state will be. तो बच्चों सबसे पहले हम देखते हैं हमें क्या क्या गिवन है। तो इस क्वेश्चन में हमें गिवन है रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट। तो रेडियस हमें गिवन है, रेडियस इज 5.30 multiplied by 10 raised to power minus 11 मीटर एंड स्पीड हमें गिवन है वेलोसिटी दैट इज 2.2 into 10 raised to power 6 मीटर्स पर सेकेंड। तो हमें गिवन है कि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है जो न्यूक्लियस के अराउंड ऑर्बिट कर रहा है कुछ इस तरह से। ये हमारे पास इलेक्ट्रॉन है और उसका रेडियस हमें गिवन है r और वेलोसिटी हमें गिवन है v। ठीक है, तो हमें गिवन है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में है और रोटेट कर रहा है। ठीक है, नाउ हमें फाइंड करने के लिए कहा गया है पीरियड जिसमें वो मतलब t फाइंड करने के लिए कहा गया है कि एक राउंड लगाने के लिए उसको कितना t लगेगा। तो देखिए अगर हम यहाँ पे देखें, वी नो दैट वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम होती है हमारे पास। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं टाइम विल बी इक्वल टू डिस्टेंस डिवाइडेड बाय वेलोसिटी। और डिस्टेंस देखिए टू कवर वन राउंड, यहाँ पे हम लिख सकते हैं दिस विल बी इक्वल टू पेरीमीटर ऑफ द सर्कल और वो होगा हमारा 2 पाई आर। वेलोसिटी हमारी भी, तो यहाँ से अगर हम वैल्यूज पुट करें तो हम टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। तो टाइम पीरियड क्या आएगा देखिए, तो इसे लिखते हैं t विल बी इक्वल टू 2 पाई आर डिवाइडेड बाय v और यहाँ से हम लिख सकते हैं t विल बी इक्वल टू 2 मल्टीप्लाइड बाय 22 बाय 7 मल्टीप्लाइड बाय हमें r की वैल्यू गिवन है 5.30 into 10 raised to power minus 11 डिवाइडेड बाय वेलोसिटी हमें गिवन है 2.2 मल्टीप्लाइड बाय 10 raised to power 6 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे देखिए जब हम कटिंग करेंगे इसकी 0.1 और ये आ जाएगा हमारा सॉल्व करने पे t विल बी इक्वल टू 1.21 into 10 raised to power minus 15 सेकेंड्स। तो ये हमारा क्या होगा टाइम पीरियड। तो देखिए हमारी ऑप्शन जो सही है वो है ऑप्शन नंबर डी। सो आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल। बेस्ट ऑफ लक।